नमस्ते बंधुओं। आज हम चर्चा करेंगे सूखी खांसी की, शुष्क काश की, ड्राई कफ की। बहुत लोगों को समस्या होती है, सारा दिन दसू दसू खसू खसू करते रहते हैं, खांसी ठीक नहीं होती, कई बार कफ भी नहीं आता, बहुत सूखा हुआ होता है अंदर से और गले में खिचखिचाहट सी रहती है। तो उसके लिए एक टेबलेट आती है हमारी कंठामृत वटी। दो गोलियां दिन में 4 से 5 बार आप चूस लें तो काफी हद तक ये ठीक कर देती है। इसके अतिरिक्त हम इसमें ले सकते हैं सीतोपलादी चूर्ण 50 ग्राम, लिख लें आप नुस्खा। सीतोपलादी चूर्ण 50 ग्राम, टंकण भस्म 10 ग्राम, गोदंती 5 ग्राम और अभ्रक भस्म 5 ग्राम। इन सब को मिला करके 60 पुड़िया आप बना लें। एक सवेरे एक शाम को खाली पेट शहद से आप इनका प्रयोग करें तो आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाती है। किसी को बहुत पुरानी हो गई है, बहुत ज्यादा पुरानी, तो इसमें 10 ग्राम गिलोय सत्व भी मिला सकते हैं। गिलोय इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। गिलोय आप कच्ची भी खा सकते हैं, तो इसके साथ आप गिलोय सत्व मिला लें तो और अच्छा रहेगा। किसी को बहुत ज्यादा भयंकर दिक्कत है, ठीक नहीं होने में आ रही, तो इसमें आप 1 से 2 ग्राम योगेंद्र रस आप मिला लें तो सूखी खांसी में जबरदस्त फायदा होने वाला है। 2 टेबलेट ये अपने कैप्सूल मल्टीविटामिन डेली एक्टिव 2 सवेरे शाम ले लें, इसका भी विशेष प्रभाव रहेगा। और ये ओमेगा भी साथ में आप 2 शुरू कर लें तो जबरदस्त रूप से आपका ये ठीक हो जाएगा। इसके अतिरिक्त एक गोली लक्ष्मी विलास और त्रिभुवन कीर्ति रस सुबह दोपहर शाम तीनों समय भोजनों उपरांत अथवा सवेरे नाश्ते के बाद आप एक गोली गर्म पानी से ले लें तो सूखी खांसी की समस्या आपकी ठीक हो जाएगी। ये तो था औषधीय उपचार। अब घरेलू प्रयोग आपको बताता हूं। 3-4 काली मिर्च, छोटा सा मूली का टुकड़ा और मिश्री, तीनों को बराबर मात्रा में ले लें और मुख में डाल करके उसको आप चूसते रहें, डब्बी में रख लें। जब भी आपको धसक उठती है खांसी की, चुटकी भर लें, मुंह में डालें और उसको चूसते रहें। उसके अलावा आप पान की पत्ते को मुंह में डाल करके उसको भी धीरे धीरे आप चबाते रहें, चूसते रहें, वो भी बहुत अच्छा काम करता है। उसके अतिरिक्त साबुत हल्दी की गांठ भूबल में, उसको भूभर में भून ले चूल्हे में, और सिकी हुई हल्दी को मुंह में डाल ले, उसको चूसते रहें, वो भी अच्छा प्रयोग है खांसी के लिए। उसके अतिरिक्त कुछ यौगिक अभ्यास हैं सूखी खांसी के लिए। इस भाग को, गले का ये भाग है, दिख रहा होगा आपको, नरम सा हिस्सा है, इसको थोड़ा सा सिकोड़ते हुए टाइट करके गले को, श्वास को अंदर भरें और यथाशक्ति भीतर रोकने के बाद रोक लें, इसको जितनी देर रोक सकते हैं। तदुपरांत गर्दन सीधी, दाई नासिका बंद करके वायु ओर से छोड़ दें। इसको उज्जाई प्राणायाम के नाम से जानते हैं। देखिए आप कैसे करना है। यथाशक्ति रोक कर रखें, फिर दाई नासिका बंद करके बाईं ओर से इसको छोड़ दें। तो इसको शुरू में करेंगे तो आपको एकदम से बहुत ज्यादा खांसी आने लगेगी। जिसका अभ्यास नहीं है उनको बहुत तेज खांसी आएगी। इसके करने से डरे नहीं, टुकड़ों में करें, इसको लंबा ना हो, जैसे यूं करें छोटा छोटा, यूं करके श्वास को भीतर भर लें, रोक लें और फिर गर्दन सीधी करके छोड़ दें। उज्जाई में ही दूसरे तरीके से भी आप कर सकते हैं। जैसे नासिका के अंदर मांस बढ़ा हुआ हो, बार बार गले में खराश होती है, तो दूसरा रूप भी होता है उज्जाई का, वो आप कर सकते हैं। जैसे यथाशक्ति भीतर रोकने के बाद गर्दन सीधी, दाएं नासिका बंद, बाईं ओर से खाली कर दें। तो ये उज्जाई इसमें विशेष प्रभाव करेगा। अगला, आप वज्रासन में बैठते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं कैसे बैठा जाता है वज्रासन में। वज्रासन में हम बैठ जाते हैं, पैरों को सामने से थोड़ा खोल करके अंदर हाथ और जिह्वा को बाहर निकाल करके दहाड़ने का उपक्रम करते हैं। ये थायराइड के लिए भी बहुत अच्छा अभ्यास है। नजर आप मस्तक की ओर रखिए। सिंह आसन कहते हैं इसको।
तो इस प्रकार ये 2 अभ्यास विशेष रूप से आप करें। बाकी इसमें उष्ट्रासन भी कर सकते हैं, वज्रासन में बैठ खड़े होकर के घुटनों के ऊपर पीछे एडियों पर हाथ रखते हुए पीछे जाना, अनुलोम विलोम, कपालभाति, भस्त्रिका, जितना जितना आप करेंगे उतना लाभदायक है। लेकिन ये मुख्य 2 है, इनको आप करें। औषधि आपको बताई, घरेलू प्रयोग आपको बताए, गुनगुने पानी का सेवन करें, नमक हल्दी पानी में डाल करके उससे आप गरारे करिए। किसी को बल को समझ करके कई बार हम कंठामृत के स्थान पर लोगों को लवंग आदि अथवा खादिरादी बटी भी दे दिया करते हैं, तो घबराएं नहीं। जिसको दिक्कत हो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा फोन नंबर 8950096227। हमारा एड्रेस है पतंजलि मेगा स्टोर, चरखी गेट, चरखी दादरी, नजदीक हीरा चौक होता है अपने स्टोर के। तो आप हमारे से संपर्क कर सकते हैं। आप दुखी ना हो, घरेलू प्रयोग अपनाइए, उनसे बात बन जाती है तो बहुत अच्छी बात है। प्राणायाम करिए, किसी को नहीं आराम हो रहा तो हमारे से संपर्क करिए, आप ठीक हो जाएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मेरा प्रणाम, धन्यवाद।